नमस्कार स्वागत करुच्ची मोर आउ गोटे मिनी ब्लॉग को गत किछि दिन हम मु कौन से वीडियो अपलोड कर पार ना जमती कि आपण मैंने जानी आम दुईज बहुत पेट लवर आउ जेहेतु मो घरे बहुत गुड़ाए पेट्स अच्छा देह ग्रेजुअली खराब हो जो कुन्नी किटेनटा थिला तार देह खराब होकर तार डेथ हो गला। तो से मु मूव ऑन कर पार नथिली, बहुत कांदुली। तेणु मो हजबैंड मते से बाहर करने मते मूवी नहीं कि आसते सुपरमैन। तो मूवी देखिलु, मते बहुत भल लगिला। जेहेतु मु मूवी फूवी केवे देखेनी आगुरु, मो हजबैंड को सहित एबे एडा देखुची। तो तापर मते नहीं आसिले अरोमा बिरयानी आ सेठी ऑर्डर करथिलु चिकेन दम बिरयानी ता सहित प्रॉन ग्री रोस्ट। तो आमे खाई सारा पर फाइनाली आसिकी घर पाखापाखि हो गलु पहुँचापी। आउ ये देखु किटेन माने माने 3 months एमानकर देह खराब आरंभ हो गलानी। तो ये देखिपे ये जो बिलेटा अच्छी काली को बिले ताको आम गेलरे काली बोली डाकुतिलु। ए वीडियोटी है तार डेथर पूर्व दिन वीडियो। ताको हॉस्पिटल नहीं कि ट्रीटमेंट कलु सबू जहाँ जमती डॉक्टर कहले, किंतु जेहेतु वायरल इन्फेक्शन थिला तार डेथ सडन हो गला ट्रीटमेंट पर आसिकी। आउ काली थिला हमर एनिवर्सरी प्लान तो किछि थिला, तो किसी भी सेलिब्रेट कलुनी कहीं एमानकर देह खराब। आकु भी सकाळे नहीं कि जाइथिलु हॉस्पिटल और तापर आसिलु टिके ड्रेस शॉपिंग करियार थिला हस्बैंड कर। आउ तापर डिसाइड कलु बाहर खाईदेवा कहीं हॉस्पिटल जिबा आसिबा है कि आउ टाइम ही मिलुनी तांको सहित पेट मानक सहित एते आमे दुई जण बिजी रही जाउछु। तो आसीथिलु कैलिफोर्निया बरिटोरे खाइबा पई। सेठी खाई सारा पर आसिलु टिके आइसक्रीम खाइबा पई। खाई सारिकी आसिलु घर को। आ रातिर बनैथिले परोटा सहित पनीर।